আমার ইউটিউব চ্যানেল শিশুপা পর্ণাস ব্লগ। তো আজকে আমি চলে এসেছি একটা নতুন চ্যালেঞ্জ ভিডিও নিয়ে, যেই চ্যালেঞ্জটার মানে রিকোয়েস্ট আগে তো আসতোই, আগের কথা ছেড়ে দাও, অনেকদিনই তোমাদের বলেছি আমি আগে আসতো। তো আজকের যে ভিডিওটা দিয়েছি না, মানে আমি এখন যে ভিডিওটা করব সেটা নিশ্চয়ই আমার কালকে টুমোরোতে পোস্ট হবে। তো আজকে যে ভিডিওটা দিয়েছি সেটার মধ্যে একজন অনেকবার বলেছে, মানে উবাসি, যেটা উবাসি মানে হাই তোলা বা ইয়নিং, তো ওই যে চ্যালেঞ্জটা সেটা করতে। তো আমি আমার আরেকটা ভিডিও, মানে আরেকটা চ্যানেল আছে যেটার মধ্যে আমি এটা মানে করেছিলাম, আমাকে বলেছিল হোল্ডিং, মানে মুখের ভেতরে হোল্ড করে রাখার জন্য। তো জানি না সেই নাকি এখানে এসে বলছে যে না, मतलब आप जो है उसको ओपन करके ही करो, कवर मत करो, मतलब हाथ से ऐसे कवर, मतलब हाथ से हो या फिर करके कवर, मतलब अंदर ही अंदर में कवर करके मत करो। तो वही मैं करने जा रही हूँ। मुझे नहीं पता वो बंगाली है या नॉन बंगाली, मेरे ख्याल से नॉन बंगाली है, इसलिए मैंने थोड़ा सा हिंदी भी बोल दिया उसमें। तो मैं जो करूँगी योनिंग, यस, उसका ना मतलब प्रोनाउंसिएशन थोड़ा सा अलग सा ही होता है, पता नहीं, मतलब हम लोगों के बंगाली में हाई तोला या उबासी जिसको बोलते हैं। तो वही वाला चैलेंज मैं आप लोगों के साथ आज करूँगी, आप लोगों के सामने करूँगी, साथ तो नहीं, क्योंकि आप लोग जो है कैमरा के उस साइड हो, मैं इस साइड हूँ। तो वो वाला चैलेंज मैं कर देती हूँ। हालांकि मेरा आज कोई वीडियो मैंने बनाया भी नहीं, तो अच्छा हो गया, किसी नेक बंदे ने मुझे इतना रिक्वेस्ट किया, तो मैंने भी सोचा कि चलो वीडियो तो बनाया नहीं, कल क्या अपलोड करेंगे। वैसे कल मैं वीडियो नहीं देने वाली थी, मेरे साथ तो ऐसा होता नहीं है कि मैं वीडियो ना दूं, लेकिन कल पता नहीं क्यों मन किया नहीं कि कोई वीडियो, मतलब आज कोई वीडियो ना बनाओ, कल बनाएंगे। एक्चुअली इतना कम सपोर्ट कर रहे हैं सब, इतना कम रिस्पॉन्स मिल रहा है यूट्यूब से, चाहे आप अच्छा वीडियो बनाओ बुरा वीडियो बनाओ, किसी पे भी मतलब कोई रिस्पॉन्स ही नहीं है। पता नहीं मेरे व्यूअर्स कहाँ चले गए, मेरे व्यूअर्स जल्दी आओ बाबा, आ जाओ सही में सब कहाँ चले गए मेरे दोस्तों, क्यों गुस्सा हो गए मुझसे। तो चलिए, और लाइव में भी कोई मुझे आने के लिए बहुत बार फोर्स कर रहे थे, लेकिन लाइव में तो अभी नहीं आऊंगी, लेकिन आ जाऊंगी, जब भी आऊंगी अपडेट दे के आऊंगी, कम्युनिटी पोस्ट करके आऊंगी। और एक बात भी मुझे बोलना है, क्योंकि आज का चैलेंज जो है छोटा सा ही होगा, तो थोड़ा बहुत बात हम बोल लेते हैं और हिंदी में ही बोलेंगे, क्योंकि बंगाली वो लोग नहीं समझेंगे, क्योंकि मेरे व्यूअर्स, मेरे चैलेंज का जो व्यूअर्स है हर कोई हिंदी समझते हैं मेरे ख्याल से, तो थोड़ा बहुत हिंदी मैं बोल देती हूँ आज की वीडियो में। और कोई बोल रहा था कि टीचर स्टूडेंट वाला जो मैंने आज वीडियो डाली है उस पर मुझे बहुत अच्छा रिस्पांस मिला, मतलब व्यू कम है, लेकिन मतलब देखने का जो टाइमिंग है ना वो भी काफ़ी अच्छा है। और फिर मतलब हर कोई मुझे पर्सनल आके मैसेज कर रहा है कि बहुत अच्छा बना है, मुझे भी लगा, थोड़ा नया ट्राई किया, मुझे भी अच्छा लगा। तो चलो, मेरे अच्छे लगने से तो कुछ फायदा नहीं, एक दो बार उबासी ले लेते हैं। हाँ, तो हम अभी बात करते करते उबासी या योनिंग जो है वो करते रहेंगे, ठीक है, नहीं तो आप लोग बोर हो जाओगे। तो बात भी करेंगे और योनिंग भी करेंगे। तो क्या बोल रही थी, मैं भूल गई। अच्छा, तो मुझे किसी, मतलब मेरे ही उस वीडियो में आके किसी ने बोला कि हैंड गैंग करो, तो हैंड गैंग का जो फंदा है मैं आप लोगों को बोल रही हूँ। मेरे लाइव में भी आके बहुत जन ने कहा कि वीडियो डालो, गैंग टैग, हैंड गैंग और क्लोरोफॉर्म एक्ट, ये सब आप लोग करोगे तो आपका चैनल तुरंत यूट्यूब से भगा देंगे, ठीक है। तुरंत आपका चैनल तो गया। तो प्लीज हाथ जोड़ के आप लोगों से विनती है, आप लोग मुझे हैंड गैग, गैंग टैग और क्लोरोफॉर्म एक्ट का कोई भी रिक्वेस्ट मत कीजिए, मैं नहीं रख पाऊंगी और आप लोग गुस्सा हो जाएंगे, हमको अच्छा नहीं लगेंगे। तो YouTube का गाइडलाइंस में ये तीनों हम नहीं कर सकते। और जो एक है लिप लॉक, मतलब लिप टू लिप किसिंग, तो उस पे भी बहुत सारे जन का चैनल जो है बिल्कुल स्ट्राइक नहीं, पूरा हटा ही दिया YouTube से। तो ये सब चैलेंज का तो मुझे रिक्वेस्ट बिल्कुल भी मत कीजिए। और कैसा लग रहा है मेरा उबासी योनिंग, यस।
पता नहीं मुझसे क्यों नहीं होता, शायद मेरे ही मुंह में कुछ प्रॉब्लम है जो मैं ठीक से उसको नहीं बोल पाती हूँ। मेरा जो ये है ना माउथ, ये बहुत बड़ा नहीं होता है, पता नहीं क्यों मेरा छोटा ही है। जब कोई खाना देता है ना इसमें, मतलब इसके अंदर कभी होता है ना घर में हस्बैंड कुछ खा रहे हैं तो खिला देते हैं, या बेटी कुछ खा रही है तो खिला देते हैं, बोलते मम्मा और मुंह को आ करो बड़ा करके, तो हमसे नहीं होता है। हमारा जो ये पोर्शन है ना, ये माउथ का जो मतलब उसको खोलने का जो है, मैंने आप लोगों को पहले भी 1-2 वीडियो में बोला है कि मेरा माउथ जो है देख रहे हो मेरे दांत में कीड़ा हो गया है। और टॉन्सिल देख रहे हो, बाप रे बाप, डरो मत डरो मत। तो आज का वीडियो और थोड़ा कर लेते हैं ना। आप लोगों को जो देख रहा था वो तो हम लोग आप लोगों को जो देखना था वो तो हमने किया ही नहीं। ऐसे बात करके आप भी बोलेंगे कि हमने दिया चैलेंज वीडियो, चैलेंज दिया उनको, पर्णा जी को, पर्णा जी ने किया ही नहीं, बातें ही बनाते गए, बातें ही बनाते गए। ऐसा तो नहीं आएगा। अब तो नींद आ रही है, पता है कितना बज रहा है, 5 बज रहा है, तो अभी नींद आ रही है। दोपहर को हम सोए नहीं ना, इसलिए। क्या सब चैलेंज है भगवान, क्या चैलेंज का रिक्वेस्ट है। आप लोग मैं ब्लॉग बनाती हूँ क्यों नहीं देखते हो, गलत बात। ब्लॉग भी देखो, मेरा 2500 से ज़्यादा सब्सक्राइबर है, तो हम ब्लॉग वीडियो डालते हैं, 250 भी नहीं होता है। ये ऐसे ये नाइंसाफी है यार, ऐसा मत करो आप लोग। ठीक है हम चैलेंज करेंगे, आपके चैलेंज करेंगे, लेकिन जो गाइडलाइन में है वो वाला तो हम नहीं कर पाएंगे। हम करेंगे, लेकिन आप भी तो मेरा थोड़ा सा इतना प्यार दिया, अब प्यार का हाथ क्यों उठा रहे हो। हमको गूगल पिन भी मिल गया, हमने परसों वाला वीडियो में डाले हैं, तो आप अभी तो आप लोगों का सपोर्ट चाहिए ना। तो आप लोग अभी सपोर्ट नहीं करोगे तो कैसे चलेगा, बताओ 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 बताओ। नहीं चलेगा ऐसे, तो गुस्सा हो जाएंगे। हम आपका सारे बात सुनते हैं, आप हमारा कोई नहीं सुनते हो। चैलेंज वीडियो देते हैं तो देखते हो, नहीं तो नहीं तो नहीं देखते हो। गलत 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 मत करो ऐसा, प्लीज मत करो ऐसा, मत करो ना, प्लीज मत करो। कल से मेरा सब वीडियो जो है अच्छे से देखना है, ठीक है। 2500 है या 250 तो मेरे फ्रेंड होना चाहिए जो मुझे प्यार करता है। मैं जो करूँ वही देखेंगे, मैं नाचूं, मैं गाऊं, मैं उबासी लूँ, मैं खाना बनाऊं, मैं साड़ी पहनूं, मैं सूट पहनूं, मैं नाइटी पहनूं, मैं कुछ भी करूँ देखेंगे, जैसे बड़े बड़े यूट्यूबर का होता। पता है एक भी यॉर्निंग मैंने ऐसे फालतू में नहीं लिया, सारा जो है रियल में आया मेरा। और ये जो ना, जब आप लोग भी देखोगे मेरी वीडियो, आप लोगों को भी आएगा, ये देख देख के आता है, सुन सुन के आता है। तो चलिए वीडियो को और बड़ा नहीं करेंगे, सब अच्छे से रहो, खुश रहो, मेरे साथ रहो, मेरे फैमिली मेंबर हो, मेरे साथ रहो, मेरे वीडियोस को देखो, मुझे व्यू दो। मैं भी कोशिश करूंगी आपका जो रिकमेंड है वो करने की। तो आज का वीडियो भी आप लोगों के लिए है, तो देखिए, एंटरटेन होइए और मुझे भी थोड़ा सा व्यू दीजिए, तो मैं भी एंटरटेन हो सकूँ, आप लोगों को एंटरटेनमेंट। कोई अगर अच्छा सा जो कमेंट मिलता है ना, तब मन को वो लगता है कि चलो हम बनाए बनाए बनाए, और कोई कमेंट नहीं, कुछ नहीं, तो सही में नींद आ गया। चलिए बाय।